अमरूद के पत्ते सेहत के लिए बहुत लाभकारी होते हैं। ऐसा माना जाता है कि पोषण के मामले में यह अमरूद से भी ज़्यादा फायदेमंद होते हैं। दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके इस चैनल रेमेडीज़ एंड रेसिपीज़ फॉर यू में। तो आज मैं आपको बताऊंगी अमरूद के पत्ते खाने के फ़ायदे के बारे में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बने रहिएगा वीडियो में अंत तक। अमरूद कई स्वास्थ्य समस्याओं के उपचार और उनसे बचाव दोनों में लाभकारी है। अमरूद स्किन के लिए यानी कि मुहासे, डार्क स्पॉट्स के लिए भी बहुत फायदेमंद होता है। अमरूद के पत्तों का पानी एक नेचुरल ब्लड प्यूरिफायर और डिटॉक्स ड्रिंक है, जिससे यह शरीर में मौजूद टॉक्सिन्स और हानिकारक पदार्थों को बाहर निकालता है। यह कील, मुहासे और दाग धब्बों को दूर करने में लाभकारी है और आपको दमकती और चमकती त्वचा पाने में मदद करता है। ब्लड शुगर रखे कंट्रोल में। अमरूद के पत्ते का स्वाद कैसेला होता है। यह डायबिटीज़ रोगियों में हाई ब्लड शुगर को कम करने और ब्लड शुगर लेवल को सामान्य रखने में मदद करता है। अमरूद के पत्ते दिल को स्वस्थ रखने में भी मददगार होते हैं। खराब कोलेस्ट्रॉल को कम करने और अच्छे कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाने में अमरूद के पत्तों का पानी बहुत लाभकारी होता है, जिससे यह हाई बीपी और हृदय रोगों के जोखिम को कम करने में भी लाभकारी है। वेट लॉस में है लाभकारी। पाचन को दुरुस्त कर आपके मेटाबॉलिज्म को बढ़ाने में यह अमरूद के पत्तों का पानी बहुत लाभकारी है। यह भोजन के बेहतर पाचन, अतिरिक्त कैलोरी को बर्न करने और भोजन से पोषक तत्वों के बेहतर अवशोषण में सहायक होते हैं, जो तेजी से वेट लॉस करने में मदद करता है। अमरूद के पत्ते डाइजेशन इम्प्रूव करने में भी बहुत सहायक होते हैं। दांत के दर्द में भी आप अमरूद के पत्तों का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए आपको 1 गिलास पानी में 7-8 पत्ते उबालना है और उबालने के बाद उसे छान लेना है और उस पानी को कुल्ला करने से दांतों के दर्द में राहत मिलेगी। इन सभी समस्याओं से छुटकारा पाने के लिए आप अमरूद के पत्तों का काढ़ा बनाकर भी पी सकते हैं। काढ़ा बनाने के लिए आपको 4-5 अमरूद के पत्ते लेने हैं, 1 गिलास पानी में उसे उबालना है, फिर जब आधा रह जाए तो उसे ठंडा कर लेना है और फिर छान करके उसमें नींबू, 1 चम्मच शहद डालकर दिन में 2 बार लेना है। आप इसे खाने से पहले या खाने के 1 घंटे बाद ले सकते हैं। डाइट प्लान और हेल्थ बेनिफिट से रिलेटेड वीडियोस आपको चैनल पर मिल जाएंगी। दोस्तों, आशा करती हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको 1% भी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।